फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल 3S ट्रैवल में। और हम आ चुके हैं कन्नौज के एक बेहतरीन प्लेस पर जो है लाख बहोसी पक्षी विहार। यहाँ पर दूर दराज के पक्षी आते हैं। यह माना जाता है कि विदेशों के भी पक्षी आते हैं। यहाँ के हम आपको बताने वाले हैं कि कब आपको विज़िट करना है, कब आपको यहाँ पर आना है और कौन सा मौसम सही रहेगा, उसके बारे में हम आपको A to Z यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं और आपको यहाँ का टूर करवाते हैं। तो आइए चलते हैं। तो देखिए, अभी हम आ चुके हैं मेन गेट जो है इसका लाख बहोसी पक्षी विहार का। जैसा आप देख सकते हैं, वेलकम स्वागत और यहाँ पर जो पक्षियों का दिया गया। तो यहाँ मेन गेट है, यहाँ से आपको एंटर करना है। अगर हम पीछे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टिकट का जो कक्ष है। आप जब आएंगे फरवरी मंथ में, अक्टूबर मंथ में आए तो अक्टूबर से यहाँ पर टिकट लगता है। तो आप पीछे देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बना हुआ है, यहाँ पर टिकट आपको पता कि 30 रुपये पर पर्सन यहाँ पर टिकट चार्ज किया जाता है। तो आइए मैं थोड़ा आपको अंदर के बारे में बता देता हूँ। उससे पहले आपको मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि कुल देवी का मंदिर है। यहाँ पर जो गांव के लोग हैं, यहाँ जो समाज के लोग हैं, वो अपना पूजा पाठ यहाँ पर करते हैं। कुल देवी का मंदिर है, आप भी आ सकते हैं, आप भी यहाँ पर पूजा पाठ कर सकते हैं। यहाँ पर शादी ब्याह जो होते हैं उसमें यहाँ पर क्या होता है कि लोग पूजा पाठ करते हैं। पर्यटक भी आते हैं, वो भी यहाँ पर पूजा पाठ करते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी कर सकते हैं। धार्मिक के साथ साथ यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा माहौल है जहाँ पर आकर आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो आइए मैं आपको थोड़ा अंदर का माहौल दिखाता हूँ। तो आइए देख सकते हैं कि अंदर कितना बढ़िया इन्होंने बना रखा है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी जगह के जिस हिसाब से इन्होंने पार्किंग सजा रखी है। अगर आप यहाँ अंदर के बारे में देखोगे तो पार्किंग बहुत ही अच्छी है। अगर हम साइड में अपने कर्मचारी लगे हुए हैं, बराबर यहाँ पर साफ़ सफाई का काम किया जाता है। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर वो लकड़ी वगैरह बीन रहे हैं और आगे भी देख सकते हैं वो झाड़ू। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छी आपको व्यवस्थाएँ देखने को मिलने वाली हैं। तो आप यहाँ पर आके इसका बेनिफिट ज़रूर लीजिए। तो आप सामने देख सकते हैं पक्षी व्याख्या केंद्र लाख बहोसी पक्षी विहार कन्नौज। तो आपको यहाँ पर एक गाइड भी मिल जाएगा। अगर आप आएंगे तो आपको गाइड की भी यहाँ पर सर्विस है कि गाइड आपको पूरा यहाँ का टूर करवाएगा। और मैं आपको सामने दिखा देता हूँ कि यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेंगी। जैसे आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर इन्होंने यहाँ पर एक गार्डन बना रखा है, जिस गार्डन में आप आकर यहाँ पर रुकने ठहराव करने की भी व्यवस्था है, आप देख सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुंदर कह सकते हैं। यहाँ पर ये आपको पार्क देखने को मिल रहा है और साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर बराबर काम चल रहा है। जैसा आप देख सकते हैं इस साइड में काफ़ी बेहतर तरीके से काम कर रहा है, साफ़ सफाई का काम चल रहा है। अभी यहाँ पर कह सकते हैं बंद है क्योंकि अक्टूबर से ये ओपन होगा। और सामने आपको सारी व्यवस्थाएं की गई। आप देख सकते हैं यहाँ पर रुकने की व्यवस्था है, लॉन है, आप यहाँ पर आके इसका रिजर्वेशन करा सकते हैं। और यहाँ तो अभी हम आ चुके हैं, आप देख सकते हैं कि अंदर हम अभी आ चुके हैं। और आप जैसा देख सकते हैं कि लाख बहोसी पक्षी विहार कन्नौज और कई सारे यहाँ पर पक्षियों की आपको इमेजेस देखने को मिल रही। कई सारे ऐसे बोर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। आगे आइए, आगे आपको दिखाते हैं। जैसा आप सामने देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन एक और यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है। कई सारे जो पक्षी हैं यहाँ पर माना जाता है कि 1988 में ये पक्षी विहार की स्थापना हुई थी। और यहाँ पर कई कह सकते हैं यहाँ पर बाहर विदेशों से भी यहाँ पर पक्षी आते हैं। और आप देख सकते हैं इन सारे पक्षियों के नाम दिए गए हैं, आप इनको देख सकते हैं। और आप आगे देख सकते हैं यहाँ से जो रख रखाव के यहाँ के जो कर्मचारी होते हैं वो यहाँ पर खड़े होकर अपने पक्षियों के बारे में देखते हैं। तालाब जो ये बना हुआ पक्षी विहार है, इसका रख रखाव करते हैं। सामने आप देख सकते हैं, सामने अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि दूर दूर तक जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी सिर्फ आपको पानी पानी ही नज़र आने वाला है। और अभी यहाँ पर पक्षी नहीं दिखाई दे रहे हैं बिकॉज क्योंकि अभी इनका सीज़न आने वाला है। तो अभी मैं आपको पहले इसलिए दिखाने आया था क्योंकि अभी आप देख लोगे तो पक्षी नहीं देखने को मिल रहा है। और अक्टूबर से अभी जो नेक्स्ट मंथ आने वाला है उसमें आपको पक्षी यहाँ पर आने को मिल जाएंगे। और यहाँ से नहीं, दूर दूर से दूसरे स्टेट से आते हैं। इवन यहाँ का जो अभी मैं आपको एक इंटरव्यू दिलाऊंगा, जो यहाँ के मेन कर्मचारी हैं जो इनका पक्षियों का देख रेखाव करते हैं, तालाब का देख रेखाव करते हैं, तो ये इनका मानना है कि विदेशों से भी, फॉरेन से भी यहाँ पर पक्षी आते हैं। तो आइए मैं आपको और थोड़ा इसका दर्शन कराता हूँ। उसके बाद मैं आपको एक इंटरव्यू लेके बताऊँगा जो यहाँ के मेन कर्मचारी हैं, उनसे बताऊँगा कि क्या वो यहाँ के बारे में बताते हैं, डिटेल लेंगे। अगर आप घूमने के पर्पज़ से आना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत ही अच्छी। जैसा आप देख सकते हैं कितना सुहावना मौसम देखने को मिल रहा है। एकदम कह सकते हैं कि भाई आओगे ना तो मज़ा आ जाएगा आपको। तो आइए हम जहाँ से काफ़ी ऊपर से एक यहाँ पर एक बिल्डिंग है जहाँ पर इनके क्या जो गार्ड होते हैं वो देख रखाव करते हैं यहाँ के पक्षी विहार का, कि कोई ऐसा तो नहीं कि पक्षी पकड़ रहा हो या कोई तालाब में गंदगी फैला रहा हो। तो एक हम ऊपर से एक नज़ारा देखते हैं कैसा दिखता है, आइए देखते हैं। तो यहाँ से भी देखिए हम फर्स्ट फ्लोर पे हैं। फर्स्ट फ्लोर से देख सकते हैं जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी, दूर दूर तक आप जहाँ तक देखेंगे, आप अपनी नज़र फैलाएंगे तो आपको वहाँ पर सिर्फ पानी ही पानी देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। और आज का तो भाई मौसम भी बहुत अच्छा, कहता है ना कि आज मौसम बड़ा बेईमान है। आज कुछ ना कुछ यहाँ पर, इसीलिए हम लोगों ने ऐसा दिन चुना था कि बहुत ही अच्छा यहाँ आज लग रहा नज़ारा।
अभी हम आ चुके हैं टॉप फ्लोर पर। देखिए टॉप फ्लोर से अगर मैं आपको नज़ारा दिखाऊं तो भाई सच में अगर कहूँ दिल से बहुत ही अच्छा लग रहा है कि मैं भी यहाँ पर लगभग दूसरी बार आया हूँ और मुझे इतना अच्छा लगा कि आज का नज़ारा तो यहाँ पर दूर दूर तक, अभी बरसात का भी मौसम है और जिस हिसाब से पानी देखने को मिल रहा है भाई बहुत ही अच्छा लग रहा है। और आप जहाँ तक नज़र डालोगे तो आपको अभी भी पक्षी दिखाई दे रहे होंगे। अगर आप नज़र डालें तो आप देख सकते हैं कि अभी भी आपको पक्षी दिखाई दे रहे हैं। जहाँ तक आप नज़र डालेंगे, जिधर भी आपकी नज़र जाएगी तो हर तरफ आपको सिर्फ पानी पानी ही देखने को मिलने वाला है। बीच बीच में ये देखिए टापू जैसे बने हुए हैं जहाँ पर गार्ड को बैठने के लिए दी गई, एक गार्ड भी बैठे हुए हैं। आप इनसे भी हम आपका इंटरव्यू करवाएंगे। और आप देखेंगे दूसरा इस साइड पर भी आपको एक तंबू सा बना हुआ है। यहाँ पर कई लोग आते हैं, पर्यटन आते हैं, यहाँ पर बैठते हैं और नाश्ता पानी करते हैं। तो यहाँ पर कहने का मतलब है बहुत ही अच्छी जगह है। आप अगर कन्नौज में आना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं तो कन्नौज का कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छा ब्यूटीफुल प्लेस है जहाँ पर आप फैमिली के साथ आ सकते हैं और यहाँ पर घूम सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँ घूमने का जो सबसे अच्छा मौसम है वो यही मौसम है। और अक्टूबर में आइएगा, सर्दियों में आइए, नवंबर से पहले आइएगा, अक्टूबर और नवंबर के बीच में आइएगा, आपको बहुत पक्षी देखने को मिलेंगे। और मैं आपको ज़रूर एक दूसरे वीडियो में लेके आऊँगा जहाँ पर आपको पक्षी के बारे में, एक एक पक्षी के बारे में आपको डिटेल में बताऊँगा। तो आइए देखते हैं। देखिए जहाँ पर हम तंबू की बात कर रहे हैं तो जहाँ पर पर्यटक आते हैं बैठने के लिए बहुत ही अच्छी व्यवस्था इन्होंने कर रखी है। आप भी आ सकते हैं, कभी भी अगर आएंगे तो यहाँ पर बैठने खाने पीने का सब कुछ व्यवस्थाएं कर रखी हैं। जैसा आप देख सकते हैं कितना सॉलिड यहाँ पर इन्होंने ब्यूटीफुल कह सकते हैं जो एक बैठने के लिए सेटिंग रखी है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा, आप देख सकते हैं नीचे फर्श भी बहुत अच्छा कर रखा है इन्होंने। और यहाँ से अगर हम नज़ारे की बात करें तो आप यहाँ से जो हवा कह सकते हैं, जो आपको नज़ारा देखने को मिलेगा, शायद आप कहीं पर भी इतना अच्छा नज़ारा ना देख पाएँ। जैसा आप सामने देख पा रहे हैं, जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी तो हरियाली और सिर्फ पानी पानी ही आपको देखने को मिलने वाला है। बीच बीच में देख सकते हैं यहाँ पर ये जो कमल की तरह, जो मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ। आइए मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ। बहुत ही यहाँ पर रियल में जो कमल है वो तो नहीं है, बट बिल्कुल कह सकते हैं कि वाइट कमल यहाँ पर कह सकते हैं। आप देख सकते हैं, आप थोड़ा जूम करके दिखाइए इनको प्लीज़। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो आपको बीच बीच में कमल की तरह देखने को मतलब पूरे कह सकते हैं जो ये पक्षी विहार है, यहाँ पर इस टाइप के आपको कमल के देखने वाले मिलने वाले हैं। और जहाँ तक नज़र जाएगी और जो आज यहाँ पर हवा और नज़ारा देखने को मिला, भाई कसम से बहुत ही अच्छा लग रहा है। आइए मैं आपको एक और यहाँ की खूबसूरत चीज़ दिखाने वाला हूँ, क्योंकि जब भी आप यहाँ पर आएंगे, पर्यटन करने आएंगे, घूमने के लिए आएँ, तो यहाँ पर आपको बोटिंग करने का भी एक ऑप्शन दिया जाता है। जहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बोटिंग की व्यवस्था की गई है। आप आ सकते हैं, बोटिंग कर सकते हैं, बोटिंग का लुत्फ़ ले सकते हैं। और हम सभी ने, जैसा अभी मैंने आपको इंट्रोड्यूस कराया कि बहुत ही बड़ा, जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी दूर दूर तक आपको सिर्फ पानी पानी नज़र आ रहा है। अब मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ से आप आके, कई सारे लोग आते हैं इस तालाब में स्नान भी कर जाते हैं। तो आप भी आके यहाँ पर बोट का लुत्फ़ उठा सकते हैं। और साथ में आप देख सकते हैं, यहाँ से मैं आपको ज़रा पास से दिखाता हूँ कि कितना बेहतर, ऐसा नहीं कि गंदा पानी है। आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको पानी छूकर दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कितना साफ़ पानी आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर लोग स्नान भी करते हैं गंदगी के लिए, इसीलिए कहा जाता है कि ये बहुत ही अच्छी जगह है। और यहाँ पर कई सारे गार्ड्स हैं जो दिन रात ड्यूटी देते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और बताऊँ कि यहाँ पर टिकट भी लगता है, लेकिन जो लोकल हैं उनके लिए यहाँ पर टिकट की कोई व्यवस्था नहीं है। जो बाहर से लोग आते हैं, आउट ऑफ कह सकते हैं कि इंडिया से तो बाहर के लोग नहीं आते हैं, बट आउट ऑफ स्टेट जो लोग आते हैं उनसे यहाँ पर छोटी 5-10 रुपए की यहाँ पर सिर्फ फ़ीस ली जाती है। और अंदर बहुत ही अच्छा बैठने खाने पीने का यहाँ पर सारी व्यवस्थाएं भी दी गई हैं, तो आप इसका आके लुत्फ़ ले सकते हैं। जैसा हमने आपसे वादा किया था कि हम इस तालाब की जो कर्मचारी हैं उनसे आपका एक इंटरव्यू करवाएंगे, उनसे बताएंगे कि यहाँ पर क्या क्या विशेषताएं, कहाँ की चिड़ियाँ आती हैं, कब आपको आना है, सब कुछ यहाँ पर इनके बारे में हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं इनके बारे में इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। ये करण जी हैं और बहुत लंबे समय से ये यहाँ पर इस सर्विस दे रहे हैं यहाँ पर। तो अंकल जी आप ये बताइए कि यहाँ पर आप कब से काम कर रहे हैं? यहाँ पर ये पक्षी विहार 1988 में इसकी स्थापना हुई और तब से मैं इसकी देखरेख और यहाँ पे सेवा कर रहा हूँ। यानी कि आप 33 साल हो गए आप यहाँ पर काम कर रहे हैं? हाँ, काफ़ी लंबा समय हो गया है यहाँ पर काम करते। तो यहाँ पर अगर कोई आना चाहे तो उसे कब आने के लिए सबसे सही समय रहता है? देखिए, सबसे सही समय हमारे हिसाब से तो 25 अक्टूबर से आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया समय देखने का जो होता है वो हमारे हिसाब से फरवरी होता है। 25 जनवरी में भी मिलते हैं, लेकिन कोहरा कटरा होता है तो दिखाई नहीं देते हैं। सबसे बढ़िया समय देखने के लिए फरवरी का है। अच्छा, यानी कि अगर कोई पर्यटन आना चाहता है तो वो फरवरी मंथ में यहाँ पर आए?
हाँ, आने के लिए तो वो अन्य महीनों में भी आ सकते हैं, लेकिन जो कलर आप किताबों में देखते हैं पक्षियों के अंदर कुदरत ने कला दे रखी है कि मौसम के अनुसार रंग बदलने की। तो जो किताबों में आप रंग देख रहे हैं वो रंग फरवरी में ही आपको देखने को मिलेंगे। अच्छा, अगर कोई नवंबर और दिसंबर माह में आना चाहे, जैसे पक्षी उस बार भी मिलते होंगे, उस वक्त भी? हाँ, उस समय पक्षी आते हैं दूर से चल कर के, साइबेरिया साइड से जब आते हैं तो इतने थके हुए होते हैं कि उनका रंग इतना भद्दा हो जाता है कि हम लोगों को भी पहचानने में दिक्कत होती है, तो सारे एक जैसे लगते हैं। लेकिन फरवरी में जो भी पर्यटक आएंगे तो अपने आप ये कहेंगे कि देखो ये पक्षी दूसरा है, ये दूसरा है, अपने आप उनके रंग अलग अलग हो जाते हैं। अच्छा, तो मतलब सबसे बढ़िया फरवरी है। तो यहाँ पर ये बताएंगे कि कितना मतलब दूर दूर के पक्षी यहाँ पर आते हैं? यहाँ पर देखो साइबेरिया, नॉर्दर्न यूरोप, सेंट्रल एशिया, चाइना आदि देशों से पक्षी आते हैं। आने का कारण ये है कि जब हमारे यहाँ सर्दी होती है तो वहाँ टेम्परेचर माइनस में चला जाता है, झीलों का पानी भी जो है बर्फ़ बन जाता है। अच्छा। तो अपना जीवन बचाने के लिए वो हमारे यहाँ आ जाते हैं। या मतलब कि विदेशों से भी पक्षी यहाँ पर आते हैं? हाँ, विदेशों से भी पक्षी आते हैं। जैसे ऐसे पक्षियों के नाम कुछ अगर आपको याद हो? हाँ, विदेशी पक्षियों में जैसे ग्रे लेग गूज है, मैलार्ड है, रेड क्रेस्टेड पोचर्ड है, टफ्टेड पोचर्ड है, आदि कई प्रकार के पक्षी जो है यहाँ पे आते हैं। फिर भी मतलब कितना, मतलब यहाँ पर संख्या में पक्षी आ जाते होंगे? हाँ, यहाँ पर लाखों की संख्या में पक्षी आते हैं। यानी कि आपने देखा सुना कि जो इन्होंने लगभग अपनी 33 साल के सर्विस कैरियर में इन्होंने बताया कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर विदेशों से भी पक्षी आते हैं। तो आपको सबसे अच्छा जो घूमने का है वो आपको फरवरी महीने में यहाँ पर आना है। और आप अंकल जी हमें ये बता सकते कि ये तालाब लगभग कितने स्क्वायर फीट में फैला होगा? देखिए बंधु, ये पक्षी विहार तो 80 वर्ग किलोमीटर में है। लेकिन इस तालाब की वाटर बॉडी है जो इसमें पानी भरता है वो लगभग 280 एकड़ की है। और इसी से लगा हुआ एक तालाब है लाख गांव में। लाख बहोसी पक्षी विहार जो है दोनों को जोड़ के लाख बहोसी है। ये बहोसी झील पे आप बैठे हैं इस समय। यहाँ से 5 किलोमीटर आगे एक छोटी सी लाख झील और है। तो इसका एरिया वाटर बॉडी जो है लगभग 280 एकड़ की है। तो आपने सुना कि 280 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, यानी कि बहुत बड़ा कह सकते हैं कि इसका एरिया है। और अंकल जी हमें ये बता सकते हैं कि यहाँ पर जो लोग आते हैं तो बाहर कहाँ के लोग यहाँ पर आते हैं? देखो हमारे लखनऊ है, दिल्ली है, कानपुर है, इतने एरिया के तो आते ही हैं। और कभी कभार जो है यहाँ विदेशों से भी आदमी आ जाते हैं घूमने के लिए। उनके साथ में एक गाइड होता है, तो कभी कभी जो है विदेशी लोग भी आ जाते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर आपने देखा कि विदेशों से भी लोग आते हैं, तो काफ़ी बेहतर ये जगह है जहाँ पर आप आ सकते हैं अपनी पूरी फैमिली के साथ। लोग यहाँ पर आए, कोई इशू? हाँ, नहीं कोई दिक्कत नहीं, पूरी फैमिली। अच्छा, यहाँ पर रहने आने का अगर मान लो कोई बाहर से आता है तो उसे रहने के लिए यहाँ पर व्यवस्थाएं की गई? देखो यहाँ पर रहने के लिए एक गेस्ट हाउस, रेस्ट हाउस बना है, फॉरेस्ट रेस्ट हाउस, लेकिन उसका रिजर्वेशन लखनऊ से होता है। लखनऊ से रिजर्वेशन करवा के ही आप उसमें ठहर सकते हैं। अच्छा, मान लो यहाँ पर अगर आपको आना है तो आपको रिजर्वेशन करना पड़ेगा, लेकिन लोकल के लिए यहाँ पर कई सारे जो गांव हैं, ये जैसे बहोसी गांव है, तो यहाँ पर भी व्यवस्थाएं हो जाती हैं। खाने पीने का सारा व्यवस्था यहाँ पर हो जाती हैं? खाने पीने के आपको इंदरगढ़ में होटल मिलेगा, या यहाँ पे बनाना है तो व्यवस्था आपको लानी पड़ेगी, तो अपना बना के खा सकते हैं। या पहले से कोई कार्यक्रम है तो यहाँ पर किराए पे बनाने वाले आदमी भी मिल जाते हैं, अगर कोई ऐसा बड़ा कार्यक्रम आप करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर कोई बाहर से आता है, मान लो कि दिल्ली से आता है, कानपुर से, तो टिकट की भी व्यवस्था यहाँ पर है? हाँ, यहाँ पर 30 रुपया प्रति व्यक्ति टिकट लगता है एक दिन का, और 200 रुपया 4 व्हीलर का लगता है, 20 रुपया मोटरसाइकिल का लगता है। तो आपको मतलब यहाँ पर पूरा बता दिया गया कि चार्ट समझा दिया गया, कब आना है, कितना फ़ीस लगता है, और सब कुछ यहाँ पर हमने देख लिया। और यहाँ पर आप मुझे ये बता सकते हैं कि ये जो तालाब, इसका रख रखाव कौन करवाता है? हाँ, रख रखाव एक विभाग है, वन विभाग से जुड़ा हुआ है, लुप्त प्राय परियोजना उत्तर प्रदेश लखनऊ, तो वही इसका रख रखाव करते हैं। अच्छा, मतलब यहाँ पर उनकी तरफ से ही पूरा यहाँ पर मेंटेनेंस का काम होता है जी। तो वैसे यहाँ पर कोई आए, कोई दिक्कत, यहाँ पर कोई ऐसी दिक्कत परेशानियाँ तो नहीं होती हैं? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर पुलिस फोर्स भी घूमता रहता है, और हमारा स्टाफ भी जो है चाक चौबंद चारों तरफ रहता है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
तो यानी कि अंकल जी ने आपको सब कुछ बता दिया है कि यहाँ पर आपको आना है, कब आना है, और बिल्कुल आप निसंकोच होकर आएँ। अब हमने यहाँ पर देखा कि लोकल अपनी चीज़ों को भूल रहे हैं, अपनी संस्कृति को भूल रहे हैं और बाहर जाके घूम रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छा प्लेस है, ब्यूटीफुल प्लेस है। आप जाके यहाँ पर आ सकते हैं। फरवरी मंथ में आएगा, आपको लाखों की संख्या में यहाँ पर पक्षी देखने को मिलेंगे और यहाँ का फ़ीस भी बता दिया गया है। तो सबसे अच्छा है आप अपने यहाँ पर अगर सबसे पहले घूमें, उसके बाद बाहर का देखें। अगर आपको कुछ ऐसा दिक्कत परेशानी तो आप जो यहाँ के कर्मचारी हैं उनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, है ना अंकल? हाँ बिल्कुल, अगर किसी प्रकार की समस्या है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो अंकल जी, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमें अपना कीमती समय निकाला, इसके लिए हम आपके बहुत शुक्रिया है। स्वागत है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये हमारा वीडियो ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट हमारा जो ब्लॉग रहेगा वो जब यहाँ पर पक्षी बिहार में पक्षी आ जाएंगे तो हमारा नेक्स्ट ब्लॉग आपके लिए आएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।